तो आज हमारे तरफ कॉस्मिक बाइट की तरफ से आया है अस्त्र CBG के 33 मॉडल। जो 60% कीबोर्ड है, फुल मैकेनिकल, फुल RGB विद हॉट स्वैपेबल स्विच। ये हमारा कीबोर्ड है, प्लास्टिक बॉडी है फुल बट स्ट्रॉन्ग। ये हमारा मैनुअल पुस्तिका। ये हमारा केबल है टाइप A टू टाइप C, फुल रबराइज्ड है, क्वालिटी अच्छी है। ये हमारे स्विचेज है, की पुलर एंड स्विच पुलर। प्लेस कीबोर्ड है, एट अ वन टाइम आप 3 डिवाइस कनेक्ट कर सकते हो, फ़ोन के साथ, PC के साथ, मैक के साथ, एंड्रॉयड के साथ, किसी भी चीज़ के साथ कनेक्ट कर सकते हो आप। जो यहाँ पे देख सकते हो, तो यहाँ से आपका ऑन होगा, ऑन ऑफ का स्विच यहाँ से मिल जाएगा, ये प्रॉपर ऑन हो जाएगा यहाँ से आपका, ठीक है। इसकी लाइटें आप देख सकते हो, फुल RGB है। इसे सॉफ्टवेयर के साथ भी कस्टमाइज कर सकते हो आप। इसके अगर RGB मोड्स वगैरह, इफेक्ट वगैरह अगर चेंज करनी है तो FN को लॉन्ग प्रेस करके टैप बटन को आप 1 बाय 1 क्लिक करोगे, इसमें बहुत सारे इफेक्ट देखने को मिलेंगे आपको। और ये पर की RGB हर एक स्विचेज में अलग अलग तरह के लाइटें जलेंगे। स्वैपेबल फीचर्स जो एक्स्ट्रा है वो आप ऐसे यूज कर सकते हो। इसे स्विच को आप ऐसे निकाल सकते हो, किसी भी स्विच को आप निकाल सकते हो ऐसे। उसके बाद अगर आपको इसको चेंज करना हो कि स्विच ऑल्सो अवेलेबल ऑनलाइन पे आप मंगा सकते हो। आप यहाँ से ऐसे स्विच निकाल सकते हो, देख सकते हो आप। सिंपली यूजेज, अगर रेड स्विच अगर लगाना हो आपको तो रेड बाय कर सकते हो, रेड लगा सकते हो, ब्राउन लगा सकते हो, ब्लू लगा सकते हो, कोई सा भी स्विच लगा सकते हो आप। बहुत सिंपल है।